हेलो गाइस, समर्सिबल के बुश ये शावर्ड ग्रैंड हो चुकी है इसकी। ये इसके कवर हैं दोनों, और ये एमपी कंपनी के बुश हैं 36, 50, 35 साइज है इसका। कंपनी के बुश हैं, आप हमसे लगवाने के लिए संपर्क कर सकते हैं। ये पंजाब में बटाले में है, बटाला बस स्टैंड के पास गुरु नानक मोटर वर्कशॉप। शावर तो इसकी ग्रैंड हो चुकी है, अब इसके बुशों का बोर हो रहा है। इसके शावर के बुश लग चुके हैं। इस पे शावर पे थोड़ा सा हम तेल लगाएंगे दोनों तरफ। ये इसका बैक कवर है, बिल्कुल फ्री। अगर ये कहीं रुकता है, अटकता है, तो आप समझ सकते हैं कि मोटर फ्री नहीं होगी। जैसे कि अगला पार्ट है इसका, ये भी ठीक है। इसमें बिल्कुल प्ले ख़त्म हो चुकी है। इसकी शाफ्ट जो सारी यहाँ से कटी हुई थी वो हमने सारी साइज़ करके इसको ग्राइंड कर दिया है। अब ये कंप्लीट हो चुका है। आप भी बुश लगवाने के लिए संपर्क कर सकते हैं। बटाले में सनी होटल के पास, बस स्टैंड के पास सनी होटल वाली गली।